वाह कितना सारा गाड़ी है। हम लोग आज लोग खेल रहा है। देखो ये देखो हेलीकॉप्टर है। चलाओ चलाओ गाड़ी चलाओ। हाँ ये एक्सीडेंट हो गया। ट्रेन अंदर घुस गया रोड के अंदर। वाह ये छोटा गाड़ी है। ये क्या गाड़ी है? ये कचरा डालने वाला गाड़ी है। वाह चला गया बहुत दूर। ये क्या है? ये भी है यार। ये छोटा वाला बॉस है। धीरे धीरे खेलो। रुको रुको स्कूटर है। आगे आगे तरफ। ये अंदर में घुस गया गाड़ी जा। ये देखो लाइट हिल रहा है। देखो ये कितना अच्छा गाड़ी है। ये देखो इसका हेडलाइट घूमेगा। ये देखो ये क्या है? प्लेन है। पंखा वाला प्लेन है। ये क्या है? टैक्सी है। ये क्या है? ये बड़ा वाला गाड़ी है। ऐसे नहीं, हाँ ऐसे ऐसे करो। वैसे नहीं यार, ऐसे ऐसे चला गया। पीछे करके ये अंदर में घुस गया यार। बहुत चला गया। ये हेलीकॉप्टर है। बहुत दूर चला गया गाड़ी। ये क्या स्कूल बस है। ये देखो ऐसे नहीं, सामने की तरफ ऐसे करके। बहुत गाड़ी है। ये क्या ट्रेन है? ये भी अंदर में घुस गया ट्रेन। जाओ लेके आओ लेके आओ। पीछे करा नहीं, ऐसे नहीं, पीछे करके थोड़ा छोड़ दो। ऐसे करके एक बार करके छोड़ दो। ढक एक्सीडेंट कर दिया प्लेन को यार। फिर भाग रहा है यार। जब लेके आओ लेके आओ लेके आओ लेके आओ। हाँ थोड़ा सा पीछे खींच के लाट कर लो। हटो हटो, रास्ता छोड़ो, रास्ता छोड़ो, गाड़ी आएगा। हाँ छोड़ो। ऐसे नहीं, थोड़ा पीछे करके ऐसे करके। बहुत दूर चला गया। हाँ छोड़ो। देखा इंजन हिल रहा है। देखो सामने का इंजन।